गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल जय रबारी एक्सप्लोर दैन सिंह। क्या हाल चाल है? अभी सुबह सुबह में हमें 4:15 बज चुके हैं। जय श्री राम। तो राम जी का मंदिर है। और अभी हमें लसकाना में ये पूरा रोड खाली है। तो उस रोड पे तो हम जाते नहीं, गटर पूरी भरी पड़ी है। ये सुबह में अब गाड़ियाँ देखो पड़ी है ना लाइन में। ऐसे ऐसे रोड से सुबह में जाना पड़ता है। अब यहाँ से हमें राइट लेनी है। सबसे पहले अपन आ चुके हैं, गाड़ी का पहले स्टैंड पे लगा था। चलो ओह ये क्या हो गया? क्या नहीं बाहर आ गया वो। सवेरे सवेरे रामदल ट्रैवल्स की हमने शूटिंग कर रही है, जिस गाड़ी का हम बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। उसके ड्राइवर भी कोऑपरेटिव है, उनको पता है मैं शूट करता हूँ। आई थिंक सभी ट्रैवल्स वालों को पता है कि मैं शूट कर रहा हूँ। आज तक आपने इंसानों के फुहारे देखे होंगे, यहाँ पे देखो भैंसों के लिए फुहारा है जो है ना। अभी पानी छिड़केगा, 24 घंटे ये फुहारे चालू रहते हैं, सिर्फ और सिर्फ गर्मियों के लिए। मैं दिखाता हूँ अभी आपको, देखो फुहारे चालू हो गए। ये सिस्टम है गुजरात में, ऐसा नहीं सब जगह है। और उसके ऊपर पंखे भी हैं, हमने ना लगवाए अभी तक। अब इसको बांधना है, वो तो बांध दिए, अब इसको बांधते हैं। तो फ्रेंड्स अभी हम पहुंच चुके हैं मेरठ माँ के मंदिर के पास। घर से अभी थोड़ी देर पहले निकला हूँ और आज ना थोड़ी नींद आ रही थोड़ी, लेकिन चला नहीं है। यहाँ पे थोड़ा लेफ्ट सिग्नल करने चालू कर दी है, गड्डी यहाँ पे रोकनी। चलो आज तो संडे राइड पे देख लो, दर्शन कर लीजिए। चलो काके गोगले पहन लेते हैं, मस्त मज़ा आ रहा है। अभी धवल भाई को फोन करते हैं कि अपने गोगले लिए हैं। इसमें ना बड़ी दिक्कत हो रही है इसको, क्या ही बताओ। ये ना क्या कि मुड़ जा रहे हैं, मुड़ते रहे। ये लॉन्ग राइड के लिए, एक शॉर्ट राइड पे ले मिलने वाले जिसमें नहीं है, इसीलिए तो अभी फिलहाल के लिए उनको फ़ोन करते, बाद में आपको मिलते हैं। कंटिन्यू ब्लॉग करते हैं, आज संडे राइड है, थोड़ा दहल का मचाना पड़ेगा ब्लॉग में। वॉच काटते हैं इन लोगों के साथ, बोनट बचवाते हैं। लो मारुति वाला ने बचवा शाम से ना आगे ले बेटे ले खाना गाड़े में। और पीछे जो हर सिद्धि वाला है ना, अरे हरामी ने गाड़ी यहाँ बीच में डाल दी। एक पैसेंजर को उतर कर निकल गया, आगे ली गाड़ी। तो राजस्थान वाली गाड़ी का हॉर्न बहुत तगड़ा है।
बजाएगा, शायद बजाएगा, तो आपको सुना नहीं। लाला हो रहा है जोधपुर, जोधपुर वाला कौन है? जोधपुर लाला हो रहा है जोधपुर। ये बढ़िया चीज़ है कि दोनों स्टेट में चलने के लिए एयर पासिंग बहुत बढ़िया है ना। पूरा लाइनअप चल रहा है एक साथ, तो हम भी ऊपर चढ़ रहे हैं। चलो आते हैं, अपनी जगह है। देखिए फुल टू लाइन, ऑल गुड। गाड़ी पूरी टपाटप दबा दी है। आगे जा रहे हैं, रिक्शा या टेम्पो जा रहा है आगे। देखना लाड़ दे, अभी इसके पीछे रहना पड़ेगा। तो वो गाड़ी अपनी निकलेगी नहीं, ये तो छोटा इतना बड़ा है ना, क्या ही बताए। दैट्स गुड यार, गो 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 गो, डू नॉट स्टॉप इन दिस वर्ल्ड। आगे क्या करें, चल बेटे, अब तो लगनी है गाड़ी। टैंकर वाले ने पूरे ब्रेक करा दी लगता है। गाड़ियाँ एक नंबर है आगे सब, यार पीछे वाले आगे वाले सब गाड़ियाँ। जो गाड़ी नहीं आई है, वालम दर्शन आई थिंक। आगे जा रहे हैं, सीमेंट का कंटेनर है, अब उसके पीछे सरकारी लगी हुई है। क्या ही दिक्कत बना रखी है। एक तो साइड नहीं काट रहा, ऊपर से वो भी दबा दबा के चला रहा है। और छोटे दोनों ऊपर कर लिए। ट्रक है तो नीचे से चला जाएंगे। महिंद्रा का ट्रक है, महिंद्रा का। अब यहाँ पे ना डेली जो रनिंग चलता है उसका मैं दिखाता हूँ आपको वीडियो में। डेली देखिए, जो संडे, हर संडे हमें ये प्रॉब्लम रहती है, दिक्कत तो रहने वाली है। इसमें तो चीज़ बड़ी बात नहीं है। अब हम पिकअप पकड़वा दे, किसी को पास नहीं आने देंगे आगे। चलो तो सबसे आगे निकल गए हम, साढ़े कोई साइड में गए, मतलब हम लोग साइड दे देंगे, नीचे सबको छोड़ दिया। देखना गाड़ी सबसे सामने से आ रहे हैं, देखिए। अभी स्टेशन पहुंच चुके हैं। वो बंदा अपना है, इसलिए अपने को उसको आगे जाने दिया, वरना किसी को आगे नहीं जाने दिया, सबको पीछे छोड़ दिया था। अभी से फोन आ गया ना, इसीलिए रुकना पड़ा, वरना तो वीडियो कंटिन्यू चालू रहता। मैं इनको बता ना, मुझसे आगे निकल के दिखाओ। अब तो गाड़ी फिर दौड़े ना लगू तो फिर किसी को आगे नहीं जाने देता, लेकिन अपने शांति से चल रहे थे। अभी वो टेम्पो वाला भी पीछे रह गया, पीछे बच्चे हॉर्न बजा रहे जाके।
वरना किसी को साइड तो दी ना, बस ओवरटेक कर नहीं सकती। जो मैडम जी को यार कंटेंट सामने से दे रहे हैं, साइड रहने दीजिए। अपनी गाड़ी का एक तो है कि देखो पिकअप अभी पकड़ाऊंगा ना, सब छूट जाने वाले हैं पीछे से, मज़ा नहीं आएगा अकेले के दौड़ने में। तो ना बढ़िया ना, भीड़ तो देखो जाके। कुत्ते सारे पीछे पड़ रहे हैं। अभी ना सनराइज का व्यू दिखा था आपको, देखो ना दिखा है। आज थोड़ा व्यू कम दिखा, वरना कल जो बादल वाला व्यू था ना, एक नंबर। परसों कल बादल है ही नहीं, इतने ज़्यादा नहीं है जितने आगे दिख रहे हैं। अब ना धीरे धीरे मानसून की सीज़न आ रही है। अपन ने मानसून में चालू किया था और मानसून में ही ख़त्म हो गया, मेरे को ऐसा लग रहा है। बाकी 100 डेज बाकी, अभी मज़े करो। अल्लाह रे 95 डेज बाकी है, मैंने बताया। आज का ब्लॉग अपलोड किया है मैंने, 270 ब्लॉग अपलोड कर दिया मैंने, 270। अरे जहरीला बंदा हुआ है, डेली ब्लॉग से अपलोड करता हूँ। अभी ना अपनी ट्रिपें कैंसिल ही रखनी है, क्योंकि 2 साल अपन को खूब मेहनत करनी है, ताकि थोड़े पैसे इकट्ठे हो जाए। एक कार ले लूँ, फिर निकलते रोड ट्रिप पे। हाँ जी, यही करने वाला हूँ। इसीलिए अभी ना ट्रिपें सब कैंसिल कर दिया, मतलब प्लानिंग बना के रखी है। जैसे 2 साल ख़त्म होंगे अपन निकल जाएंगे ट्रिप पे। तब तक यूट्यूब से थोड़ा पैसे कमा, अपना इससे तो पैसे कमा रहे हैं, लेकिन अपने पास तो दिवाली पास आया, दिवाली के बाद आएगा अपने पास जो भी पूरा सेटअप है, ठीक है। दिवाली के बाद पापा को आराम देते हैं, अपन सब हैंडल करेंगे एक गाड़ी, तहलका मचा देंगे पूरा। जिंदगी एक सफर है सुहाना, धुएं कौन निकल रहा है, मैं तो देखिए देख भैया, तो गाड़ी वाला निकल रहा था धुआं के। क्या मस्त लुक आ रहा है ना आज तो बादलों का, बादलों के साथ।
अभी ये साइड इसमें ये नया कलर आया है, केसरी, सफ़ेद केसरी। और अपने गोगले आ गए वापस, डबल पैसे वापस ले लिया अपन ने। चलिए तो गोगले तो अपने लेने ही नहीं थे क्योंकि ये चश्मे लेने, तो अभी तो वो चश्मे रखने हैं साइड पे। बहुत लग रहे हैं, बढ़िया लग रहे हैं। बोलिए फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? बढ़िया जी। अभी एक एक्सीडेंट हो गया है पीछे, मेरे को नहीं मालूम किसका था। मैं गाड़ी उठाने गया तो सब लोग मुझे पूछ रहे हैं कि क्यों ठोक दी गाड़ी उसकी। कैमरा जरूर आपको मतलब है जब वैन से मारा और वो घुसी जाए गाड़ी ने 18 स्पीड हट दी हम पे थोड़ी चालू है नहीं आने जा ब्रेक को मारो लोड़ा और चौधरी को बीजा ने पाड़ दो तुम्हें तो यार अभी पीछे कोई गिर गया था साला उसका। देख रहा पूरे भसड़ मची ट्रैफिक की। चलो गुरु अपन भी निकल रहे थोड़ी देर में। चलो अब तो टायर की बारी आ गई। तो वो टायर निकल गया, पीछे वाला टायर ये वाला टायर है अभी, आगे का तो डल गया। 36 पीला ही निकल रहा है। अभी रिंग साफ हो रही है, गाड़ी पूरी देख रहा खुल गई। क्रोम राधे टायर C8 का डल रहे दोनों। कितने सारे टायर हैं ये 4 व्हील के लिए। हवा दे रहे, आगे का टायर तो पूरा हो गया, पीछे का टायर में थोड़ा दिक्कत हो रही है। अभी दोनों टायर फिट कर दिए जाते हैं। जो नया ब्रेक थोड़ी टाइट करने बाकी वो टाइट हो जाएगी, तो पीछे वाला भी डाल दिए। इसको कल वॉशिंग में भी लगानी पड़ेगी नहीं क्योंकि गाड़ी पूरी बिगड़ चुकी है, पूरी धूल मिट्टी से हो गए। यहाँ पे लिख देते हैं हाँ बाकी इतने धूल मिट्टी जम गई, आगे भी जम गई, यहाँ पे भी। चलो भाई पेमेंट करना। पानी पूरी तो पहले भगवान को हमने प्रसादी दे दी है, अभी भोग धरा दिया, अब हम खाएंगे। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा। पसंद है लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।